हेलो दोस्तों, प्राइमैक्स चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे 6 तार के टाइमर के कनेक्शन एंड उसको चेक करने के बारे में। सबसे पहले कनेक्शन से पहले मैं इसके कुछ इसके जो डिफरेंस है, जो और टाइमरों से थोड़ा सा डिफरेंस है, उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि क्या इसमें डिफरेंस है और किस तरीके से ये चेक होगा और किस तरीके से ये हमारा टाइमर काम करता है दोस्तों। क्योंकि जो 4 टाइमर वाला तारों वाला टाइमर होता है वो वर्क अलग तरीके से करता है, और जो हमारे ये 6 तार वाला टाइमर है ये वर्क हमारा और तरीके से करता है। क्योंकि इसमें हमारे पास टाइमर प्लस हमारे पास सेलेक्टर दोनों इसमें एक ही जगह ज्वाइंट होते हैं, इसलिए इसका थोड़ा प्रोसेसर थोड़ा सा अलग है। जैसे कि अगर मैं दूसरे टाइमर की बात करता हूँ तो ये दोस्तों 7 तार वाला टाइमर है। आप देख रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7, ये 7 तार वाला टाइमर है। इसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाले हैं, इसके कनेक्शन कैसे होंगे। ये भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, थोड़ा सा मुश्किल काम हो जाता है, लेकिन अगर आपको मैं वीडियो में बताऊंगा तो बिल्कुल आसानी से बताऊंगा और बहुत आसान कर दूंगा दोस्तों मैं इसके कनेक्शन भी। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं 6 तार के टाइमर का दोस्तों। तो 6 तार के टाइमर जो होता है दोस्तों, इसमें न्यूट्रल और फेस लाइन और न्यूट्रल दोनों हमारे कनेक्शन अंदर जाते हैं, तभी ये टाइमर काम करता है। लेकिन और टाइमर की जो मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ वो टाइमर ऐसे नहीं है, उसमें खाली फेस जाता है, उसी पे काम करता है। लेकिन जब इसमें न्यूट्रल और फेस दोनों जाता है तो इसके अंदर एक मोटर लगी हुई होती है दोस्तों। मैं पहले आपको मोटर दिखा देता हूँ। ये पेचकस से आप जो यहाँ पे आप ये पेज देख रहे हैं, ये एक मोटर है इसके अंदर दोस्तों। ये ज़्यादातर वीडियोकॉन की वॉशिंग मशीन में ज़्यादा आता है, अदरवाइज बहुत कम आते हैं और मशीनों में, लेकिन वीडियोकॉन में ये ज़्यादा आता है। तो ये जो आप देख रहे हैं सफ़ेद वाइट कलर की जो देख रहे हैं आप, AC 240 वोल्ट 50 फ्रीक्वेंसी, तो ये दोस्तों ये एक मोटर लगी हुई है। जब इसमें न्यूट्रल और फेज जाता है तो ये घूमती है और वो टाइमर को आप अप डाउन दूसरी जगह पहुंचाती है, ये मोटर ही पहुंचाती है दोस्तों। लेकिन जो दूसरे टाइमर हैं, जो ये वाले जो टाइमर होते हैं, इसमें दोस्तों एक जो बच्चों वाली जो कार होती है चाबी भरने वाली, ये उस टाइप से काम करता है दोस्तों। इसमें चाबी भर दी जाती है और वो कार जो है बच्चों की वो चलती जाती है, तो जब जैसी चाबी ख़त्म हो जाती है तो वो हमारी कार भी रुक जाती है। वैसे ही दोस्तों इन टाइमरों का काम होता है दोस्तों। इसमें ये जो घुमाने का है एक टाइप की चाबी भरने टाइप का होता है। ये चाबी घुमा दी और जैसे 15 मिनट या 20 मिनट या 35 मिनट उसी हिसाब से ये बनाया जाता है टाइमर। लेकिन जब इसमें चाबी भर देते हैं तो ये अपने टाइम पे बंद हो जाता है, जैसे कि बच्चों वाली कार में होता है। लेकिन इसमें दोस्तों ऐसा नहीं है, इसमें ये चाबी वाला हिसाब नहीं है। इसमें ये मोटर लगा दी गई है और उसके ही आधार पे ये मोटर वर्क करती है दोस्तों। मैं दोस्तों इसका पेज लगा देता हूँ क्योंकि यहाँ पे नंगा तार है, क्योंकि मैं काम करूँगा तो हो सकता है मेरे को करंट लग जाए। तो इस सबसे पहला काम हमारा सेफ्टी का ही है दोस्तों, क्योंकि लाइट किसी की नहीं है, वो आपको भी करंट लगता है। और जब भी आप काम करें तो बहुत सावधानी से और लाइन काट के, जितनी लाइन काट के आप काम करेंगे उतना ही सेफ रहता है, करंट लगने का खतरा नहीं रहता है। तो सबसे पहले हमारे पास 6 तार हैं दोस्तों। ये अब 6 तार ये हमारे पास किस तरीके से लगेंगे दोस्तों। सबसे पहले आपको 2 तार छोटे नज़र आ रहे होंगे दोस्तों, जिसमें कि ये हमारे पास जैक लगे हुए हैं। जो सबसे छोटे तार हैं एक यहाँ से है और एक हमारा यहाँ से है, तो इनको हम अभी थोड़ी देर तक रहने देते हैं। हमारे पास जो ये 4 तार हैं दोस्तों, आप देख रहे हैं, ये वाला ऑरेंज कलर का एंड नीला, लाल एंड पीला। तो दोस्तों जो सबसे लंबे तार हैं हमारे पास ये 4 तार हैं दोस्तों, क्योंकि मैंने इसके लच्छियाँ बना दी हैं जिससे कि ज़्यादा लंबे ना हो, जिससे कि आपको प्रॉपर्ली तरीके से दिख पाए। तो जो ये 2 तार हैं दोस्तों ये बिल्कुल अलग हैं। जब आप अगर आपके पास कोई भी मशीन है या आपके घर पे कोई मशीन है, जब आप इस मशीन का टाइमर देख रहे होंगे तो इस टाइप का आपको दिखेगा कि ये 2 तार बिल्कुल अलग होंगे दोस्तों। यहाँ हो या यहाँ हो या यहाँ हो या यहाँ, कहीं पे भी हो, ये 2 तार बिल्कुल आपको अलग मिलने वाले हैं दोस्तों। कभी कभी अगर आपके पास सिर्फ एक तार हो तो ये न्यूट्रल हमें जो लेना पड़ेगा ये बर्जर का है दोस्तों। इसमें हमारा न्यूट्रल जाएगा पक्का, हमारा इसमें न्यूट्रल जो होता है ठंडा वाला तार वो इसमें लगेगा ही लगेगा। इसको आप ध्यान दे लें कि इसमें न्यूट्रल हमारा लगेगा ही लगेगा, कोई इसमें शक नहीं है। और दूसरा ये हमारा बर्जर का तार है दोस्तों, क्योंकि हमें बर्जर पे न्यूट्रल और फेस दोनों चाहिए होते हैं, तो ये हमारा न्यूट्रल जो है वो उन्होंने यहीं से दे दिया है, तो ये हमारा बर्जर पे लगेगा दोस्तों। इसको हम छोड़ देते हैं, ये न्यूट्रल और ये बर्जर। उसके बाद जो आप देख रहे हैं हमारे पास ये जो छोटा तार है आप देख रहे हैं, तो ये हमारा दूसरा तार है बर्जर का। न्यूट्रल हमारा यहाँ से चला गया, क्योंकि न्यूट्रल हमारा यहाँ से भी आ रहा है, यहाँ से वापसी होकर बर्जर पे चला गया। उसके बाद हमारे पास ये जो तार है
ये हमारा दूसरा तार है, मतलब फेस लाइन। ये हमारा गर्म तार, मतलब कि ये वर्जर का दूसरा तार हो गया, इसको भी हम छोड़ देते हैं। अब बचे हमारे पास ये 3 तार। तो आप ये जो 3 तार देख रहे हैं, तो ये इसको हम ऐसे अगर चेक करते हैं, तो आप जब तक न्यूट्रल और फेज नहीं जाएंगे तब तक ये मोटर चलेगी नहीं और जब तक ये वर्क करेगी नहीं दोस्तों। तो इसको मैं आपको मोटर पे ही लगा के दिखा देता हूँ किस तरीके से ये वर्क करेगी दोस्तों। तो ये जो हमारा तार है सबसे इधर वाला दोस्तों, ये आप पीला वाला तार देख रहे हैं, इधर से इधर जा रहा है, तो ये हमारा ये जो फेस है ये इधर जाता है दोस्तों। उसके बाद ये हमारा फेस होता है, और ये हमारे दोनों मोटर पे आते हैं। ये जो मोटर की वाइंडिंग होती है, वाइंडिंग पे जाते हैं ये तार, ये हमारा वहाँ पे जाएंगे। लेकिन मैं इसमें करंट लगा के आपको दिखा देता हूँ कि इसके एक पहचान और होती है दोस्तों। ये आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये एक पेच है यहाँ पे। आप जब इसको खोलेंगे तो आपको एक पॉइंट से दिखेंगे। ये देखिए दोस्तों, आपको ब्लैक से दिख रहे होंगे। ये दोस्तों आपको एक ब्लैक से दिख रहे होंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ प्रॉपर तरीके से कि किस तरीके से ये वर्क करता है हमारा पॉइंट, और उसी से हम पहचान सकते हैं कि टाइमर हमारा सही वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो ये अब मैं बता चुका हूँ, ये न्यूट्रल होता है आप हमारा, और ये हमारा फेस होता है। जो हमारा पीला वाला तार देख रहे हैं, ये इधर से इधर जा रहा है, इसको हम छोड़ दें, इसका कोई गिनती नहीं है। ये हमारा जो पहला तार है ये हमारा फेस होता है दोस्तों। तो ये हमारा फेस और ये हमारा न्यूट्रल। तो जैसे ही मैं इस पर सीरीज या डायरेक्ट लगाऊंगा तो ये मोटर हमारी चलने लगी है। आप जब इस टाइमर पे हाथ लगाएंगे तो ये वाइब्रेट, हल्का सा वाइब्रेट सा दिखेगा, आपको महसूस होगा। और उसके बाद जो ये पॉइंट है, जो ये हमारे पॉइंट हैं, ये हमारे पॉइंट इधर उधर जाएंगे दोस्तों। ये आप देख रहे हैं दोस्तों, ये हमारे पॉइंट इधर से इधर जा रहे हैं दोस्तों। क्योंकि ये मोटर पे अलग अलग करंट देना होता है, तो इसलिए कभी इधर जाते हैं। तो ये इसी तरीके से वर्क करते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, कभी इधर और कभी इधर। अगर इस टाइप से आपका टाइमर काम कर रहा है तो समझ लीजिए कि आपका टाइमर वर्क कर रहा है दोस्तों। तो ये एक पहचान है टाइमर की, सही की और गलत की। तो ये दोस्तों हमारे पास, मैं इसको अब हटा देता हूँ। अब मैं आपको मोटर पे लगा के दिखाता हूँ कि मोटर पे ये किस तरीके से काम करती है दोस्तों। ये रहे हमारे मोटर के तार। इस मोटर की मदद से मैं आपको टाइमर और अच्छी तरीके से समझाऊंगा कि किस तरीके से ये वर्क करता है। तो सबसे पहले पीली वाली हमारी मैन है। मैन में आपको बता चुका हूँ कि किस तरीके से हम चेक करते हैं मैन कौन सी है। तो ये अगर वीडियो आपने नहीं देखी तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं दोस्तों। इस टाइमर को हम इसलिए मोटर पर लगा के चेक कर रहे हैं क्योंकि ये टाइमर थोड़ा सा अलग है दोस्तों। ये चाबी वाला टाइमर नहीं है। ये जब तक इसमें करंट नहीं जाएगा न्यूट्रल फेज पर, तब तक हमें पता नहीं चल पाएगा कि टाइमर सही है ख़राब है। तो इसको हम, ये मैन है हमारी, इसको एक तरफ रख देते हैं। उसके बाद ये 2 तार हमारे मोटर के हैं, इस पे हमारे लगेंगे कंडेंसर दोस्तों। ये वॉशिंग मशीन का कंडेंसर है दोस्तों, 10 MFD एंड 5.5 MFD दोस्तों। ये किस तरीके से चेक करते हैं दोस्तों, क्योंकि इस पर कलर बाई कलर नहीं है कौन सा कैसा है, तो इसकी भी वीडियो में बना चुका हूँ कि किस तरीके से चेक करें कौन सा कंडेंसर किधर का है दोस्तों। तो इसकी अगर वीडियो नहीं देखी है तो उसका भी डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहाँ जा क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हैं। तो उसके बाद मैं कंडेंसर के तार लगाता हूँ दोस्तों। ये हमने कंडेंसर के तार लगा दिए हैं, ये कंडेंसर के तार हुए दोस्तों। उसके बाद ये हमारे पास जो मोटर के तार हैं, तो मोटर के तार आप यहाँ लगाएंगे दोस्तों। ये मैंने मोटर के तार यहाँ लगा दिए हैं। तो दोस्तों हमारे कंडेंसर और मोटर और हमारे टाइमर के तार यहाँ पे लग चुके हैं दोस्तों। नीला और लाल जो इधर वाला होता है हमारा, वो मोटर के लिए होता है। जो यहाँ से बीच में आ रहे हैं वो एक मोटर के लिए होता है दोस्तों। आप एक पहचान है यहाँ पे। और उसके बाद जो मैंने आपको बताया, ये न्यूट्रल है और ये हमारा फेस है। तो इसको हम लगाएंगे डायरेक्ट दोस्तों। ये हमने डायरेक्ट लगा दिया है और टाइमर हमारा चालू हो गया है। लेकिन अभी मोटर क्यों नहीं चली है, क्योंकि हमारी मैन अभी मोटर की नहीं लगी है दोस्तों। तो आप इधर भी लगाएंगे और इधर भी लगाएंगे, जिधर आपकी मोटर चल जाए उधर ही लगाएंगे, क्योंकि न्यूट्रल से न्यूट्रल नहीं चलेगा, न्यूट्रल और फेस चाहिए हमें। तो दोस्तों ये हमें यहाँ मैंने लगा दिया है दोस्तों, क्योंकि डायरेक्ट नहीं चल रहा है। उसके बाद आप देखेंगे, यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आप देख रहे हैं, ये टाइमर हमारा वर्क कर रहा है दोस्तों। ये दोस्तों टाइमर हमारा वर्क कर रहा है इस टाइप से। आप एक आवाज़ सुन रहे होंगे मोटर की। ये मोटर हमारी चल रही है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारी मोटर चल रही है दोस्तों, और ये हमारा टाइमर इस टाइप से काम कर रहा है दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, ये जैसे इस पर लगेगा ये हमारी वर्क करने लगेगा। अब ये दूसरी तरफ लगेगा तो चक्कर दूसरी तरफ हो जाएंगे दोस्तों, ये देखिए। तो इस तरीके से दोस्तों आप एक टाइमर की मदद से मोटर को चेक कर सकते हैं, साथ में टाइमर भी चेक कर सकते हैं इस टाइप से। तो दोस्तों कैसी लगी हमारी ये वीडियो, और आगे भी दोस्तों मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ टाइमर के बारे में ही। वो 7 तार वाला टाइमर होगा, एंड उसमें थोड़े से वो भी थोड़ा सा अलग होता है, क्योंकि उसमें 7 तार होते हैं। उसमें हमारा एक सेलेक्टर होता है दोस्तों इस टाइप का, तो वो भी थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है थोड़ा सा, क्योंकि उसमें इतना जैसे इसमें थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, थोड़ा सा उसमें नहीं है, क्योंकि इसमें हमारा खाली फेस जाता है, उसमें इसमें न्यूट्रल नहीं जाता है दोस्तों। तो दोस्तों बने रहिए हमारे प्राइमैक्स चैनल पे दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसके बारे में कोई भी कमेंट और कोई भी आपकी क्वारी हो तो प्लीज़ दोस्तों मुझे ज़रूर इन्फॉर्म कीजिएगा। और मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में 7 तार वाले टाइमर के साथ दोस्तों। उसके बाद दोस्तों सबसे टाइमर 7 तार वाले से पहले दोस्तों मैं एक वीडियो डालूंगा इसी की टाइमर की, एक कनेक्शन वीडियो, जो मैं वॉशिंग मशीन के अंदर प्रॉपर्ली आपको दिखा सकूं दोस्तों। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।